नमस्कार, एवन न्यूज में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चेतना चौधरी। चलिए रुक करते देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों की ओर। मंदसौर में किसानों के उग्र प्रदर्शन और गोलीबारी में कई किसानों की मौत के बाद अब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान राज्य में शांति बहाली के लिए अनिश्चितकालीन उपवास पर बैठ गए हैं। वहीं विपक्षी दल कांग्रेस ने शिवराज के उपवास को नौटंकी करार दिया है, तो वहीं मध्य प्रदेश के कृषि मंत्री गौरीशंकर बिसेन ने कहा है कि वे किसानों की कर्ज माफी के पक्ष में नहीं है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने महात्मा गांधी पर बड़ा बयान देते हुए कहा है कि वो दूरदर्शी होने के साथ बहुत चतुर बनिया था, उन्हें मालूम था कि आगे क्या होने वाला है। उन्होंने आजादी के बाद कहा था कि कांग्रेस को बिखेर देना चाहिए। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार ने सहारनपुर हिंसा की जांच रिपोर्ट गृह मंत्रालय को सौंप दी है। सहारनपुर में सांप्रदायिक और जातीय हिंसा के लिए प्रशासन की लापरवाही के अलावा भीम सेना और बीजेपी सांसद राघव लखनपाल को जिम्मेदार ठहराया गया है। युवा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में 5 किसानों की मौत को लेकर केंद्रीय कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह के वाहन पर अंडे फेंके और सरकारी अतिथि गृह के पास काले झंडे लहराए। घटना तब हुई जब केंद्रीय मंत्री सरकारी गेस्ट हाउस से निकले। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने अपने रायपुर दौरे में कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि इस पार्टी की न कोई नीति है और न ही कोई विचारधारा है। शाह ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि हमारा लक्ष्य राज्य विधानसभा चुनाव में 65 सीटें जीतने का है। 11 जून को आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का 70वां जन्मदिन है और ठीक एक दिन पहले भाजपा नेता सुशील कुमार मोदी ने एक बार फिर सनसनीखेज खुलासा किया है। सुशील कुमार मोदी ने कुछ दस्तावेज दिखाए जिससे ये बात सामने आई है कि लालू प्रसाद के नौकर लल्लन चौधरी ने साल 2014 में राबड़ी देवी और बेटी हेमा यादव को 1 करोड़ रुपए की संपत्ति गिफ्ट में दी थी। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग स्थित काजी गुंड इलाके में आतंकियों ने सुरक्षा बलों के काफिले पर निशाना बनाते हुए हमला किया। आतंकियों ने सुरक्षा बलों के 2 वाहनों पर गोलियां बरसाई। हालांकि ये गोली निशाने से चूक गई। हाईवे से गुजर रही कार में बैठे एक शख्स को जा लगी। वहीं सुरक्षा बलों ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत ने कहा है कि शांति विरोधी ताकतों द्वारा जम्मू कश्मीर में युवाओं को गलत सूचना दी जा रही है और गुमराह किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि सुरक्षा बलों को इसका मुकाबला करने के लिए उपाय तलाशने होंगे। साथ ही कहा, आतंकवाद देश के सामने सबसे बड़ी चुनौती है। गुरुग्राम के राजेंद्रा पार्क इलाके में एक विधवा महिला और उसकी बेटी के साथ कई बार दुष्कर्म करने का मामला सामने आया है। आरोपी दुष्कर्म का वीडियो बनाकर दोनों को ब्लैकमेल कर रहा था। आखिरकार हिम्मत जुटाकर पीड़िता ने राजेंद्रा पार्क थाने में शिकायत दर्ज करा दी। वहीं आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी की पहचान दिल्ली के गोकुलपुर निवासी 20 वर्षीय आशीष के रूप में की गई है। आरोपी के पिता दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर हैं। ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट अब समर ऑफर लेकर आई है। ई कॉमर्स वेबसाइट फ्लिपकार्ट आज से अपनी वेबसाइट पर समर ऑफर पेश कर रही है, जो कि 10 जून से 18 जून तक विभिन्न ब्रांड्स पर भारी छूट देगा। इन प्रोडक्ट पर 50 से लेकर 80% तक छूट मिलेगी। केंद्र सरकार ने देश के 23 रेलवे स्टेशनों को निजी हाथों में सौंपने का फैसला किया है। इस सूची में यूपी के 2 रेलवे स्टेशन भी शामिल है। पहला कानपुर सेंट्रल और दूसरा इलाहाबाद जंक्शन। कानपुर रेलवे स्टेशन की कीमत 200 करोड़ रुपए और इलाहाबाद जंक्शन की कीमत 150 करोड़ रुपए रखी गई है। बता दें कि 28 जून को ऑनलाइन नीलामी होनी है। टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली ने दक्षिण अफ्रीका मैच से पहले रविंद्र जडेजा को पिता के तौर पर नई यात्रा के लिए बधाई दी है। विराट ने ट्विटर पर लिखा, जड्डू को पितृत्व की नई पारी के लिए बधाई, नन्ही परी को ढेर सारा प्यार। बता दें कि ऑलराउंडर जडेजा को भारत श्रीलंका मैच से पहले पिता बनने की खुशखबरी मिली थी। बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान और एक्ट्रेस अमृता सिंह की बेटी सारा अली खान बहुत जल्द बॉलीवुड में डेब्यू करने वाली है। वे सुशांत सिंह राजपूत के अपोजिट नजर आएंगे। बता दें कि उनकी एक तस्वीर नेट पर वायरल हो रही है, जिसमें वे डायरेक्टर अभिषेक कपूर के साथ केदारनाथ मंदिर के बाहर नजर आ रही हैं। मेरे साथ बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की ताजा तरीन खबरें देखने के लिए आप देखते रहिए एवन न्यूज। नमस्कार। देश का सुप्रसिद्ध अखबार महानगर मेल लेकर आ रहा है देश की राजधानी में पहली बार महानगर ग्लोबल अचीवर्स अवार्ड। सोशल वर्क, एजुकेशन, फैशन, बिजनेस, योगा, मनोरंजन, सरकारी और गैर सरकारी या हो मीडिया में अहम योगदान देने वाले पत्रकार। इस मंच पर मिलेगा सभी क्षेत्रों में अहम योगदान देने वाले लोगों को भरपूर सम्मान। जी हाँ, 27 जुलाई 2017 को दिल्ली के इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में सजेगा एक ऐसा मंच जो अनेक क्षेत्रों में विशेष उपलब्धि हासिल करने वाले लोगों को समाज में देगा एक नई पहचान। इस बड़े कार्यक्रम के आयोजक हैं देश के जाने माने
वरिष्ठ पत्रकार रणवीर गहलोत